हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्मार्ट नौकरी चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला एक नई अपडेट। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है क्योंकि 4103 पोस्टों के लिए जो है अप्रेंटिस की फॉर्म जारी हो चुकी है। यदि आपका जो है जॉब आने का सपना है, अगर आपने आईटीआई करके बैठा है और आप जो चाहते हैं कि आपको अप्रेंटिसशिप मिले, वो भी सरकारी में, यानी कि आपको पता है दोस्तों प्राइवेट कंपनियों में भी अप्रेंटिसशिप होती है, बट वहाँ पे जो है उतना स्कोप नहीं होता जितना भारत सरकार के द्वारा अप्रेंटिसशिप करने पे होता है। यानी कि दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो आईटीआई पास है और 10वीं पास है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने स्मार्ट नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि स्मार्ट नॉलेज चैनल पे दोस्तों लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। जी हाँ दोस्तों, जब भी कोई नया सरकारी का फॉर्म आता है तो हम उसकी नोटिफिकेशन से लेकर उसके फाइनल रिजल्ट तक, यानी पूरा प्रोसेस जो है आपको स्मार्ट नॉलेज चैनल पे प्रोवाइड कराते हैं। साथ ही दोस्तों हम आपको यहाँ पे देते हैं पीडीएफ फाइल्स। जी हाँ दोस्तों, पीडीएफ फाइल आपकी संबंधित रहेगी आपके स्टडी मटेरियल से। आपको जो भी स्टडी मटेरियल लगेगा दोस्तों, हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। आपको करना होगा स्मार्ट नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब, उसके बाद हमें मेल कीजिए। मेल के थ्रू आप जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए, हम उसका पीडीएफ फाइल आपको वहाँ से सेंड कर देंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को देर ना करते हुए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं साउथ सेंट्रल रेलवे की जो है ये जॉब नोटिफिकेशन है। जी हाँ दोस्तों, अप्रेंटिस वैकेंसी 2019। तो स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले जनरल ओबीसी की फ़ीस के बारे में। तो देखिए फ़ीस यहाँ पे 100 रुपया है जो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट है। बाकी जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए फ्री है जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन कैटेगरी से हैं। ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकते हैं, इसमें कोई भी नई बात नहीं है। इंपॉर्टेंट डेट से स्टार्ट करूँ तो देखिए स्टार्टिंग डेट जो अप्लाई का है वो 9 तारीख से स्टार्ट हो चुका है 11 बजे से, और जो लास्ट डेट है वो है 8/12 यानी 8 दिसंबर को 23:30 यानी 11:30 बजे रात तक। तो दोस्तों बहुत अच्छा चांस है, आपके पास लगभग 1 महीने के से ज़्यादा समय दिया गया है। तो आप जल्द से जल्द इस फॉर्म को भर दीजिए क्योंकि बहुत ही अच्छा चांस है आपको रेलवे में जो है अप्रेंटिसशिप करने का। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे 15 साल मिनिमम एज होनी चाहिए आपकी, और मैक्सिमम एज जो है 24 वर्ष होनी चाहिए। और ये जो तारीख होगी यानी एज की, वो होगी आपकी 8 दिसंबर से जोड़ी जाएगी 2019 के हिसाब से। अगर 8 दिसंबर 2019 को आपकी मैक्सिमम एज 24 के अंदर है और 15 के आसपास में है तो आप दोस्तों इस फॉर्म को भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, 15 से कम होगी तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते, और 24 से ज़्यादा होगी तो भी आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। लेकिन अगर आप कैटेगरी में हैं तो आपके लिए छूट की सुविधा है दोस्तों, तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से फॉर्म भर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात कर ले सबसे पहले तो कैंडिडेट को जो है शुड पास 10th क्लास, आपको 10वीं क्लास तो मिनिमम पास होना अनिवार्य है। साथ ही दोस्तों आपको 50% मार्क्स चाहिए उसमें। जी हाँ दोस्तों, और आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए रिलीवेंट ट्रेड, यानी जिस भी ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हैं अप्रेंटिसशिप के लिए, उस ट्रेड में आपको जो है आईटीआई का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अब चलिए हम जानते हैं कौन कौन से ट्रेड के लिए जो है फॉर्म निकला है। तो आप देख सकते हैं एसी मैकेनिक के लिए निकला है 249 पोस्ट, कारपेंटर के लिए निकला है 16 पोस्ट, डीजल मैकेनिक के लिए 640, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए लिखा है 18 पोस्ट, इलेक्ट्रीशियन के लिए 871, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए 102, फिटर के लिए 1460। जी हाँ दोस्तों, मैकेनिस्ट के लिए 74 पोस्ट। एमएमडब्ल्यू की बात करें तो यहाँ 24 पोस्ट है। एमएमटीएम की बात करें तो 12 पोस्ट, पेंटर के लिए 40 पोस्ट, वेल्डर के लिए 597 पोस्ट। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ से आप जो है आसानी से फॉर्म को भर सकते हैं। 4103 टोटल पोस्ट है दोस्तों। मैं आपको फिर से गिना देता हूँ, 4103 पोस्ट के लिए जो है ये ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। आपको कैसे ही भरना है वो भी चीज़ें हम दिखा देते हैं आपको। सीधा आपको विजिट करना होगा वेबसाइट पे, और वहाँ पे आपको जो है अपना पूरा जो है रजिस्ट्रेशन करना होगा आईटीआई से संबंधित। आपके जो भी मार्क्स हैं, आपके 10th स्टैंडर्ड में मार्क्स है, आपके जो नाम है जैसे स्टैंडर्ड में लिखा है 10th स्टैंडर्ड में, सेम उसी प्रकार आपको लिखना होगा। और उसके बाद आप पूरा फॉर्म भर के जो है आवेदन कर सकते हैं। और 8 दिसंबर याद रखिए दोस्तों, 8 दिसंबर जो है आपको तारीख याद रखनी होगी। 8 दिसंबर जो है लास्ट डेट दिया गया है इस फॉर्म भरने का। तो आप देख सकते हैं आपके सामने जो है मैंने ऑनलाइन आवेदन करने का जो है फॉर्म खोल रखा है। साउथ सेंट्रल रेलवे यहाँ पे देख लीजिए दिया हुआ है, पर्सनल ब्रांच 4th फ्लोर, रेल निलयम, सिकंदराबाद। जी हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन फॉर ट्रेनिंग अंडर अप्रेंटिस एक्ट 1968, नोटिफिकेशन जो नंबर है वो देख लीजिए SCR/P-HQ/111/Act अप्रेंटिस 2019, डेट 9/11/2019। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन डेट का जो तारीख है मैंने बता दिया ऑलरेडी, और लास्ट डेट भी। तो यहाँ से आप जो है दोस्तों रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और यहाँ से रजिस्ट्रेशन करके जो है आप फॉर्म इनको भर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों ये जानकारी अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनका ही भला हो दोस्तों, वो भी अपने इस फॉर्म को भर सकें जो 10वीं पास हैं और आईटीआई पास हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि।